अस्सलाम वालेकुम। आज मैं रिव्यू करूँगा, शॉर्ट रिव्यू है बेसिकली ये सोलर हाइब्रिड टी प्लस मॉडल का, जो कि 16 पे चल रहा है और सोलर पे चल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह पूरा दिन हो चुका है इसको सोलर पे चलते हुए। बहुत ही माशाल्लाह बेहतर कूलिंग। ये डीसी इन्वर्टर है 1.5 टन का, बहुत ही बेहतरीन कूलिंग की है इसने अल्हम्दुलिल्लाह। और देसी इन्वर्टर चल रहा है वीटेक का 7 किलोवाट का, जिस पे 12 प्लेट सोलर प्लेट्स 595 की लगी हुई हैं, 95 वाट की लगी हुई हैं। बहुत ही बेहतरीन सेटअप है अल्हम्दुलिल्लाह। 16 पे चल रहा है।